हमारे यहाँ नई ट्रॉली लेके आए, तो इसकी पेंटिंग कर रहे हैं। देखिए ट्रॉली की पेंटिंग कर रहे हैं अच्छे से, ठीक है। ये देखिए बहुत ही शानदार तरीके से बिल्कुल भाई पेंटिंग कर रहे हैं। ये देखिए डिब्बा लेके आए पेंटिंग का, ट्रॉली में पेंटिंग हो रही है, ठीक है। ये देखिए दिखाते हैं आपको, इस प्रकार से पेंटिंग हो रही है, तो ये शानदार तरीके से नई ट्रॉली लेके आए, नई पेंटिंग चल रही है। देखिए ट्रॉली की पेंटिंग हो चुकी है पूरी कंप्लीट।